आज सुबह दुकान में माल मिलने के बाद हम आपको बता दें हमारी दुकान पे आ रहा है 65,000 रुपए का माल। दुकान की सेटिंग करने के बाद हमारा आ गया पार्सल। आइए चलते हैं, करते हैं पार्सल की अनबॉक्सिंग। सबसे पहले हम लेते हैं तीनों पार्सल को दुकान के अंदर, क्योंकि एक पार्सल है छोटा और दो पार्सल हैं बहुत बड़े। सबसे पहले अनबॉक्सिंग करते हैं छोटे पार्सल की, जिसके अंदर निकलती है मार्किन के थान, और इन थानों को गिनने के बाद हम खोलते हैं बड़ा वाला पार्सल जिसमें निकलता है प्लेन कपड़ा। और इस पार्सल को खोलने के बाद हम खोलते हैं तीसरा वाला पार्सल, और जिसमें निकलते हैं दुपट्टे वाले सूट। और दुपट्टे वाले थान सेट करने के बाद हमारा टोटल बिल बैठता है 65,000 रुपए।